every day, late at night, not okay. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। होपफुली के सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज जो है ना, ये मैं ना लहसुन का पेस्ट बना के रख रही हूँ। तो ये मैं चॉपर में बना रही हूँ और बगैर ये ऑयल वाला बनाऊँगी कि इसे मैं इजीली 1 मंथ तक स्टोर कर सकती हूँ। तो इसमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना। लहसुन को मैंने वॉश करके इसको अच्छे से ड्राई कर लिया है और फिर उसमें मैंने चॉपर में डाला और उसमें ऑयल भी ऐड कर दिया और इसे अच्छे से चॉप कर लेंगे। और ऑयल अगर कम लगे तो आप ऑयल और भी डाल सकते हैं और अच्छे से चॉप करना है। इतना चॉप करना है कि ये बिल्कुल एक पेस्ट बन जाए। और फिर हमने एक ग्लास का जार लेना है, जैसे ये है, तो इसमें आपने डाल के स्टोर कर लेना है। तो ये इजीली हम 1 मंथ नीचे फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं। इसको फ्रिज में फ्रीज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ये अदरक का है, इसमें भी इसी तरह मैं ड्राई करूँगी। तो इसको भी इसी तरह ड्राई करके ऑयल डाल दूँगी। तो एक पेस्ट जो बनता है, अगर हम जग में बनाएं तो उसमें हम पानी ऐड करते हैं, तो उसको हम 3 से 4 दिन या 1 हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं नीचे फ्रिज में रख के। अगर ज़्यादा दिन करेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा और ये ज़्यादा दिन हम कर सकते हैं। उसके साथ ही मैंने फ्रिज साफ़ करनी थी आज। फ्रिज मेरी काफ़ी गंदी हो रही थी, तो इसकी मैंने फुल डीप क्लीनिंग करनी थी, नीचे की ऊपर की। फ्रिज मैंने फ्री कर ली थी, सब चीज़ें मैंने निकाल ली थी। बस ये 2-3 चीज़ें रह गई, ये भी निकालनी है। और उसके बाद मैंने इसके स्टैंड्स वगैरह उतार के इनको अच्छे से वॉश करना स्टार्ट कर दिए। फ्रिज ऐसी चीज़ है कि इसको हम मंथ में 1 बार वॉश कर लें तो ये बहुत अच्छा है। अगर हम, ज़ाहिर है इस पे टाइम लगता है इसकी डीप क्लीनिंग पे, तो हम इसको इग्नोर करते रहते हैं, जिसकी वजह से ना फ्रिज में बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया, जर्म्स पैदा हो जाते हैं। एक खानों में एक दूसरे की स्मेल जाती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ख़राब हो रही होती हैं फ्रिज में पड़ी, हम उसको भी नहीं निकालते। तो ये साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। तो इसी तरह मैं इसके सारे स्टैंड निकाल लेती हूँ और ये साफ़ करने के बाद इतनी नीट क्लीन हो जाती है ना, और इतनी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। इसी तरह इसके डोर्स हैं, वो मैंने अच्छे से पहले स्कॉच ब्राइट के साथ अच्छे से मैंने पहले साफ़ कर लिया है। फिर एक सिंपल कपड़ा, वेट कपड़ा लेती हूँ जो गीला होता है, उसके साथ साफ़ करती हूँ। और उसके बाद फिर एक ड्राई लेने से ये है कि फ्रिज में बिल्कुल शाइनिंग आ जाती है, ऐसे लगता है ये बिल्कुल न्यू है। तो पहले मैं ऊपर वाला पोर्शन साफ़ करती हूँ। यहाँ का मैंने ड्रॉर साफ़ कर लिया। अंदर से जो बर्फ़ थी वो मेल्ट हो रही थी, तो मैंने कहा मैं डोर को पहले क्लियर कर लेती हूँ। इसको साफ़ करने के बाद मैंने अंदर के स्टैंड्स उतारे हैं और नीचे से अब मैं इसका जितना भी पानी वगैरह है स्टैंड वॉश करके रख दूँगी पहले, ताकि जितनी देर तक मैं ऊपर का पोर्शन साफ़ करूँ और स्टैंड ड्राई हो जाए। इनको भी अच्छे से वॉश कर देना, क्योंकि इनके ऊपर भी हम जब चीज़ें रखते हैं तो इनके ऊपर भी छोटे छोटे से दाग पड़ते रहते हैं। तो इनको भी साफ़ कर लिया जाए तो ये भी चमक जाते हैं। और इसमें से एक्स्ट्रा पानी हम निकाल लेंगे, कुछ इसकी मदद से, कुछ कपड़े की मदद से ड्राई कर लेंगे। फिर उसके बाद इसको भी स्कॉच ब्राइट से अच्छे से सारे हम साफ़ कर लेंगे। और उसके बाद फिर वेट कपड़े से, और उसके बाद फिर एक ड्राई कपड़े से, और फ्रिज में बिल्कुल शाइनिंग आ जाएगी और स्मेल भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ऊपर का पोर्शन जो है वो डेली बेसिस पे तो नहीं हम कर सकते, वो फिर ये है मंथ में 1 बार जब फुल डीप क्लीन करती हूँ तो तब करती हूँ। और नीचे के ये हैं कि स्टैंड जो हैं और उसके अलावा उसकी कवर जो बिछाए हुए हैं वो मैं वीक में 1 बार वॉश करती रहती हूँ। उससे ये है कि नीचे वाली जो फ्रिज है वो ज़्यादा गंदी होती है, वो खुलती बहुत ज़्यादा है, वहाँ सामान बहुत रखा जाता है, तो उसको जल्दी करते रहें तो अच्छा है और स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। ये आप देख सकते हैं इस टाइम इसके कवर्स की कंडीशन क्या है, और इसके स्टैंड भी देखें। तो इसके बाद ये बिल्कुल नीट क्लीन हो जाएगी। इनके जो कवर और स्टैंड है इनको इसी तरह वॉश करके ना मैं ड्राई होने के लिए रखती जाऊंगी। पहले इनको वॉश करती हूँ ताकि ये ड्राई हो जाएं, फिर उसके बाद फ्रिज की तरफ आती हूँ। तो जितनी देर मैं फ्रिज से फारिग होती हूँ ये ड्राई हो जाते हैं और फिर इनको साथ ही सेट कर देती हूँ। इस तरह टाइम की थोड़ी बचत हो जाती है। अगर हम फ्रिज को लगे रहेंगे, ये बाद में, पहले हम फ्रिज साफ़ कर लेंगे, ये बाद में साफ़ करेंगे, तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा। और फिर सेट करने पे भी कुछ सामान भी ये होता है कि फ्रिज में रखना होता है, वो 1 से 2 घंटे के लिए ही हमने निकाला होता है, नहीं तो वो ख़राब हो जाता है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमने फ्रीज़ की होती हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम जल्दी से जल्दी साफ़ करें। तो स्टैंड अब मेरे साफ़ हो गए हैं। अब इसी तरह यहाँ पे मैं सारे ही स्कॉच ब्राइट की मदद से सारे ही यहाँ पे मैं सोप लगाऊंगी। जितने भी यहाँ पे दाग हैं, स्मेल है, वो सब साथ साथ ही ख़त्म होते जाएंगे। तो ये डीप क्लीनिंग फ्रिज की बहुत ज़रूरी है, हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए।
हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे ही वो खाने ख़राब होंगे और इसी तरह हम फ्रूट्स रखते हैं, उसको वॉश नहीं करते, तो उनके ऊपर भी ना थोड़ा सा वो जो केमिकल लगा हुआ होता है, उसकी वजह से भी वो भी चीज़ों को ख़राब करता रहता है, स्मेल पैदा करता है। तो इसलिए भी हमें डीप क्लीनिंग करनी बहुत ज़रूरी है। तो वेजिटेबल्स जो हैं वो भी पड़ी-पड़ी ख़राब हो जाती हैं, इसी तरह फ्रूट्स हो जाते हैं। तो अगर हम इसको साफ़ कर लेंगे, फ्रूट्स की कूलिंग भी बहुत बेटर हो जाती है और बाकी चीज़ें भी क्लीन हो जाती हैं और इसके अलावा स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। तो ये देखें, ये ऊपर से नीचे तक ना मैंने फुल इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब मैं सोप के साथ करने के बाद मैंने अब गीले कपड़े से कर रही हूँ, फिर ड्राई कपड़े से कर दूँगी। ड्राई कपड़े से ये बिल्कुल क्लीन हो जाएगी, बिल्कुल शाइन इसमें आ जाएगी। ऐसा लगेगा ये बिल्कुल अभी न्यू फ्रिज ली हुई है, इस तरह इसकी शाइनिंग आएगी। तो यहाँ पे जी जनाब, यहाँ पे ये सब कुछ साफ़ हो चुका है। अब इसके स्टैंड सेट करने हैं और बाकी चीज़ें लगा के फिर हम फ्रिज को ऑन कर देंगे। तो ये देखें, अब आप देख सकते हैं ये फ्रिज किस तरह शाइनिंग कर रही है। तो इसी तरह अगर आपकी फ्रिज में भी स्मेल आ रही है, चीज़ें ख़राब हो रही हैं, तो आपको चाहिए कि आप जल्दी से सबसे पहले इसकी डीप क्लीनिंग करें और फिर उसके बाद फिर सारी सेटिंग करें। तो इससे आपकी बाकी चीज़ें भी ख़राब नहीं होंगी और स्मेल भी ख़त्म हो जाएगी। और इसके साथ ही आप वीकली बेस पे इसके नीचे वाले पोर्शन को, इसकी स्टैंड या इसकी चीज़ों को साफ़ करते रहें। होपफुली कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।